सो गाइज, मीम्स तो आप पढ़ते ही रहते होंगे, बट आज हम आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाले हैं जिसमें आप 1 लाख से भी ज्यादा मीम्स को सुन सकते हो एकदम हाई क्वालिटी में, बहुत ही मजे से। एप्लीकेशन का नाम है मीम साउंड बोर्ड इफेक्ट। ऐप की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से डाउनलोड कर सकते हो। मैं गारंटी देता हूं कि आपको इस वीडियो में मजा बहुत ही आने वाला है। तो लाइक का बटन इस वीडियो में जरूर दबना चाहिए, बिल्कुल भी कमी नहीं होनी चाहिए। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, हम ओपन कर लेते हैं अपनी एप्लीकेशन को जिसका नाम है मीम साउंड बोर्ड। बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा ऐप है। ये रहा, इस पे क्लिक किया और ये एप्लीकेशन जो है ओपन हो रही है। इसको ओपन होने देते हैं। फर्स्ट टाइम आपसे जो है ये स्टोरेज की परमिशन मांग सकता है, तो आप इसको स्टोरेज की परमिशन दे दीजिएगा, क्योंकि इस एप्लीकेशन में खास फीचर है कि आप खुद का भी अगर कोई मीम यहाँ पर अपलोड करना चाहो तो वो आप कर सकते हो, है ना। ये इंटरनेट पर आपका पूरा डिपेंड करता है कितना टाइम में लोडिंग में लेता है। तो आप जो है स्टोरेज की परमिशन दे दीजिएगा। मीम कैसे अपलोड करना है वो हम अभी आगे जानेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहला बटन है ओपन नेविगेशन बटन। इसमें देख लेते हैं सबसे पहले। यहाँ पर आप, है ना, यहाँ पर आपको जो है अभी कुछ नहीं बताएगा आपको। लॉगिन यहाँ पर जहाँ मेरा बता रहा है माय प्रोफाइल, आपके पास आएगा login/register। वहाँ पर आप जो है गूगल से लॉगिन कर लीजिएगा, क्योंकि इसके बहुत सारे फायदे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर आप यहाँ पर मतलब इसको लॉगिन नहीं करोगे तब भी चलेगा, बट आपको जो है बहुत सारे फायदे मिलेंगे। जैसे आप अपने फेवरेट कंटेंट को जो है डाउनलोड भी कर सकते हो फ्री में, और यहाँ पर आप जो है लाइक भी कर सकते हो, फेवरेट भी कर सकते हो, रेटिंग भी दे सकते हो। और तो और मीम अपलोड करने के लिए भी आपको लॉगिन करना पड़ता है, तो आप लॉगिन कर लीजिएगा। काफ़ी सिंपल है। login/register पर क्लिक करेंगे और आपको लॉगिन विद गूगल कर लेना है, अकाउंट चूज कर लेना, आपका लॉगिन हो जाएगा, है ना। लॉग आउट कर सकते हो यहाँ से। सेटिंग्स में जो है आपको पुश नोटिफिकेशन का ऑन ऑफ बटन मिल जाएगा कि आपको नोटिफिकेशन चाहिए या नहीं, बस। और सेटिंग में कुछ भी नहीं है, है ना। बस बैक करेंगे। यहाँ पर आप इनका प्रीमियम ले सकते हो। तो यहाँ पर जो है आप सर्च कर सकते हो। ऊपर आपको जो है ना लेटेस्ट जो मीम होंगे, जो लेटेस्ट चल रहे होंगे, तो वो आपको ऊपर देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप कुछ भी अगर सर्च करना चाहते हो तो सिंपली सर्च कर सकते हो। सब्सक्राइब, यहाँ से आप इनका प्रीमियम ले सकते हो, और यहाँ से आप क्रोम पर ले जाएगा आपको प्रीमियम लेने के लिए। तो इसको जो है हमको देखना नहीं है। तो यहाँ पर आपको अगर मीम टेम्पलेट्स डाउनलोड करने तो आप यहाँ से कर सकते हो, बट हमको नहीं करने। टेलीग्राम पर आप इनको ज्वाइन कर सकते हो। अब यहाँ पर आगे से आनी कैटेगरीज आनी शुरू हो गई। अवेंजर्स की ऑल साउंड्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। फनी साउंड्स यहाँ पर आपको बहुत सारी देखने को मिल जाएंगी। वायरल साउंड जो बहुत ज्यादा वायरल होती रहती हैं, है ना, उनको आप यहाँ पर देख सकते हो। गेम साउंड्स है, यहाँ पर आपको गेम साउंड्स मिल जाएंगे। बहुत ज्यादा यहाँ पर, बहुत ज्यादा यहाँ पर आपको साउंड्स मिलती हैं, 1-2 लाख से भी ज्यादा। सैड साउंड्स अगर आपको चाहिए, है ना, अगर आपका भैया मन दुखी है तो यहाँ से आप सैड साउंड्स को यूज कर सकते हो, सुन सकते हो, शेयर भी कर सकते हो किसी के साथ, है। यहाँ पर ये कैटेगरी है। रीमिक्स साउंड है, मूवीज है, मूवीज की साउंड है, मतलब फ्लूट साउंड यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। अवेंजर्स है, और इंस्टाग्राम की जो रील्स साउंड्स होते हैं वो भी आपको देखने को मिल जाएगी। काफी अच्छा है। आगे अब जो है कुछ ऊपर यहाँ पर आपको साउंड्स देखने को मिलेंगे, मीम्स देखने को मिलेंगे लेटेस्ट, है ना। यहाँ से आप प्ले कर सकते हो। ये नाम बता रहा है ना। यहाँ से स्लाइडर है, यहाँ से आप जो है इसको फेवरेट में ऐड कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, है ना। आगे एडमिन है, बहुत सारे आगे आपको जो लेटेस्ट में चल रहे हैं वो आगे शो करेंगे। तो यहाँ पर मैं अपलोड करना बता देता हूँ। सबसे लास्ट में आपको फैब बटन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है सबसे लास्ट, है ना। यहाँ पर अगर आप लॉगिन नहीं होगे तो आपको लॉगिन करने के लिए बोलेगा। तो अपलोड करने के लिए बहुत सिंपल है। यहाँ पर आपका जो भी यहाँ पर फाइल है मैक्सिमम 20 MB होना चाहिए। कोई भी MP3 फाइल है, वाव फाइल है, अगर आपका कोई भी मीम है तो यहाँ पर क्लिक करके आपको सिलेक्ट करना है, फाइल मैनेजर में ले जाएगा। उसके बाद आगे साउंड टाइटल देना है, उसके बाद साउंड डिस्क्रिप्शन देना है, उसके बाद सारी आपको कैटेगरीज आ जाएंगे आगे जो इस ऐप में है। आप किसी भी कैटेगरी को सिलेक्ट कर सकते हो जिससे रिलेटेड आपका मीम है। देखिए सारी 10 की 10 कैटेगरी आ रही है हमारे पास। और यहाँ पर आप सेव अपलोड करते ही आपका जो है अपलोड हो जाएगा। काफी सिंपल है। अगर आप अपलोड करना चाहते हो, है ना, आप मीम में इंटरेस्टेड हो, मीम बनाना जानते हो, तो आप यहाँ से अपलोड कर सकते हो। तो अभी हम जो है कैटेगरी पर चलते हैं।
है ना, इंटरनेट जो है मेरा अभी चल नहीं रहा है यहाँ पर। चलिए कैटेगरी में चलेंगे, सैड साउंड्स में चलेंगे, हम दुखी हैं बहुत। तो यहाँ पर आपको जब भी आप क्लिक करोगे आपके सामने बहुत सारी सैड साउंड्स की आ जाएंगी, है ना। ओहो, है ना, 22 सेकंड का है। नगर पालिका मीम है, यहाँ पर भी साइड में प्ले पॉज कर सकते हो, है ना। प्ले पॉज में जो है इंटरनेट थोड़ा लगता है, तो मेरा मतलब इंटरनेट में चलने में टाइम लगता है, मेरा इंटरनेट स्लो है तो चलेगी नहीं शायद। फिर भी प्ले पे क्लिक करेंगे तो अभी प्ले हो जाएगी, अभी हम आगे देखेंगे। चलिए, ओह सो सैड, क्या बात है, मस्त। ओ भाई चुप हो जा, इतना रो रहा है, बड़ा मस्त मीम है यार। कई बार भी आप, ओ भाई कई बार भी यूज, ओ भाई कई बार भी यूज कर सकते हो। अगला मैंने कुछ भी रैंडमली प्ले कर दिया, बड़े ही मस्त मस्त से मीम है। अभी तो मैंने आपको कुछ भी नहीं सुनाया, आप जो है ना, ओह भैया नेट अटक रहा है मेरा, है ना। यहाँ पर इतने मस्त मस्त मीम है, क्या बताएं यार आपको, है ना। यहाँ पर बहुत सारे आ रहे हैं, 131 है लगभग एक ही कैटेगरी में। सैड है विवेक सोनी। चलिए इसको प्ले करेंगे। तो नेट थोड़ा सा यहाँ पर आपको स्पीड में चलना चाहिए आपका, है ना। आप यहाँ पर लाइक भी कर सकते हो इस चीज को, देखिए। ओह ये बड़ी मस्त साउंड है यार, इसमें शायद वीडियो भी शो हो रही है। यहाँ पर आप जो है ना इसका मतलब मजे ले सकते हो। अगर आपका मूड खराब है, अगर आपको थोड़ा फन करना है अपने साथ, तो आप इस चीज का यूज कर सकते हो, है ना। और बाकी अगर आप लॉगिन वगैरह करते हो तो आपको डाउनलोड फ्री सब ऑप्शन मिल जाएगा। ऐड आ रही है इसमें, है ना। पॉज करेंगे, है ना। यहाँ से आप जो इसको लाइक कर सकते हो, ऐड को इग्नोर करेंगे, है ना। इस तरह से इसका यूज करना बहुत ही सिंपल है। इसके अंदर चलते हैं, है ना। यहाँ से आप शेयर वगैरह कर सकते हो किसी को भी, अगर किसी के साथ भी आपको शेयर करना है, भैया व्हाट्सएप पर शेयर करो, लो सुन भैया, है ना। बहुत ही इंटरेस्टिंग मीम्स है यहाँ पर, ज्यादा हम प्ले करेंगे नहीं ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो, है ना। पूरा यहाँ पर डिटेल है, 15 सेकंड का है। यहाँ पर आप किसी को भी ना शेयर कर सकते हो, इस पे क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ पर आप किसी को भी, यहाँ पर व्हाट्सएप का बटन आ जाएगा, किसी को भी शेयर कर सकते हो। तो ऐसे ही आपको आगे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। आप जो है यूजर डिटेल देख सकते हो, मतलब जिसने अपलोड किया उसके बारे में आपको डिटेल मिल जाएगी। और यहाँ पर और ज़्यादा कुछ भी नहीं है, है ना। आगे कैटेगरी वगैरह सब पता चलेगा। मेन है आप मजे से सुन सकते हो। कैटेगरी वाइज सबसे बढ़िया यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया है इतने बढ़िया तरीके से। कैटेगरी वाइज हमको मिल रहा है सब कुछ, है ना। और शेयर का बटन है, लाइक का बटन है, शेयर कर सकते हो, किसी को भी मजे कर सकते हो। और सुनने में तो बहुत मजा आता ही है। चलिए एक और कैटेगरी एक्सप्लोर करेंगे, उसके बाद वीडियो को जो है एंड करेंगे। चलिए वायरल फनी साउंड्स में चलेंगे और यहाँ से मैं जो है रैंडमली कुछ भी उठा लूंगा। रैंडमली आप उठाएंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, क्योंकि वो मज़ेदार होती है चीज़। तो अभी लोड हो रहा है ना। इंटरनेट जो है मेरा चलता नहीं है, तो भैया इसको तो लगेगा लोड होने में टाइम। तब तक आप मुझे एक बात बताओ कि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब किया या नहीं। यार अगर आपने नहीं किया है तो ऐसा मत करो, इतनी मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियो लाते हैं, तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लो। और लाइक अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो उसकी कमी तो होनी ही नहीं चाहिए। मज़ा आ गया होगा आपको इस वीडियो में, पहले 2 मीम सुनकर ही, तो आप सोचो आगे कितना मज़ा आने वाला है। तो लाइक का बटन ज़रूर से ठोक देना। देखिए बहुत सारे जो है यहाँ पर आ रहे हैं मीम। चलिए कुछ भी मैंने रैंडमली उठा लेता हूँ मैं। चलिए इस पे क्लिक किया, प्ले करेंगे तो 1 सेकंड का लगता है, कुछ तगड़ा होगा 1 सेकंड में। चलिए प्ले करते हैं और देखते हैं यहाँ पर प्ले होने में जो है मैं डर गया। भाई मैं डर गया भाई, ये मैंने सुन रखा है बहुत ज़्यादा मस्त है यार। मैं सच में डर गया भाई, अचानक ही क्या हो गया। भाई मज़ा आ रहा भाई, मज़ा। चलिए 1-2 और प्ले करेंगे, आपको मज़ा आ रहा होगा, आप भी बने रहोगे एंड तक। लेकिन आप जो है ना इस चीज का खुद इस्तेमाल करना, तो सोचो कितना बढ़िया है।
किसी को जो है आप इस स्पेशली ये था, इसको किसी को भी शेयर करो और बोलो भाई इसको बहुत कान लगा के ध्यान से सुनियो। अगर वो सुनेगा तो सोचो यार कितना मतलब डर जाएगा बंदा। ये 28 सेकंड का है, चलिए इसको सुनते हैं इसमें क्या है। पूरा तो नहीं सुनेंगे ताकि आपका भी समय वेस्ट ना हो, बढ़िया हुआ तो सुन भी लेंगे। ओहो ओहो, इसको तो भैया स्पीकर में चलाओ, है ना। ऐसे ही यहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको मीम्स देखने को मिल जाते हैं। मैंने जो है बैक कर दिया, है ना। सबसे बढ़िया बात कैटेगरी वाइज इतने अच्छे से यहाँ पर आपको दिया गया है ना। मेरी बैटरी भी 9% रह गई इसी बात पर करो लाइक, है ना। तो कुल मिलाकर आप इस एप्लीकेशन को ज़रूर इंस्टॉल करें। बाकी मीम्स तो बहुत ज़्यादा चलते ही चलते हैं, आप पढ़ते रहते हो मीम्स, बट ऑडियो में सुनने का मज़ा ही कुछ हो रहा है। और सिर्फ 10 MB का ऐप है ना। आप किसी को शेयर वगैरह सब कर सकते हो, तो कुछ इतना बुरा नहीं है ना। कुछ आपका स्टोरेज नहीं जा रहा है, बट हाँ अगर आपको टाइम पास करना है, थोड़े से मज़े कर रहे हैं, तो आप इस चीज़ का यूज़ कर सकते हो और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर कर सकते हो ताकि उनको भी मज़े आते रहे भैया। तो ऐसे ही मज़े लेने के लिए भैया, मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर लो ताकि आपको ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस हमेशा मिलती रहे। लाइक का बटन तो भैया बिल्कुल भी, अगर ऐसे कोई भी है जिन्होंने लाइक का बटन नहीं दबाया है तो ये बहुत गलत बात है। इतना मज़ा आया आपको इस वीडियो में, एक ना एक तो मतलब कोई भी नहीं ऐसे बच्चे होंगे जिनको मज़ा ना आया हो। तो लाइक करना बनता है, शेयर करना भी बनता है, ताकि फिर से बोल रहा हूँ ताकि सभी को मज़ा आ पाए। तो इतनी मज़ेदार वीडियो थी तो कमेंट करके बताओ ये वीडियो आपको कैसी लगी। मज़ेदार थी भी है, मैं ऐसी बोल जा रहा हूँ। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग अबाउट पेज से जुड़ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।